जंगल के बीच, जहां सूरज की आखिरी किरणें पेड़ों की पत्तियों से छनकर नीचे आ रही थीं, एक चमकती नदी शांत बह रही थी। नदी का पानी नीला और सुनहरा चमक रहा था, मानो उसमें तारे झिलमिलाते हों। आसमान में पहला तारा चमका और जंगल में एक जादुई सा माहौल बन गया। रिमी, एक नन्ही गिलहरी जिसकी जबरीली पूंछ हवा में लहरा रही थी, एक ऊंचे पेड़ की डाल पर बैठी थी। उसकी भूरी आंखें उत्साह से चमक रही थीं। डब्बू, डब्बू, जल्दी आओ, नदी आज कुछ खास लग रही है। रिमी ने अपनी चहकती आवाज में पुकारा। डब्बू, एक छोटा सा बत्तख का बच्चा जिसके पीले पीले पंख मुलायम थे, नदी के किनारे से डरते डरते बाहर निकला। उसकी छवि तो कांप रही थी। रिमी, मुझे डर लगता है, नदी इतनी बड़ी है, अगर मैं डूब गया तो? डब्बू ने धीरे से कहा, अपनी टांगे पीछे खींचते हुए। रिमी ने अपनी पूंछ हिलाई और हंसते हुए कहा, डरो मत डब्बू, मैं तुम्हारे साथ हूँ। चलो देखते हैं नदी में क्या जादू है। उसने डब्बू का पंख पकड़ा और उसे नदी के किनारे तक खींच लिया। नदी के किनारे पहुंचते ही उन्होंने देखा कि पानी में छोटे छोटे सुनहरे बुलबुले उभर रहे थे। अचानक एक बड़ा बुलबुला फूटा और उसमें से एक चमकती मछली बाहर निकली। यह थी मोती, जंगल की सबसे बुद्धिमान मछली, जिसके शल्क तारों की तरह चमक रहे थे। नन्हे दोस्तों, नदी के जादू में आपका स्वागत है, मोती ने अपनी कोमल आवाज में कहा। डब्बू ने डरते हुए कहा, मोती, ये जादू क्या है? मुझे तो डर लग रहा है। मोती ने मुस्कुराते हुए कहा, ये जादुई नदी डर को हिम्मत में बदल देती है, लेकिन इसके लिए तुम्हें एक दूसरे की मदद करनी होगी। रिमी ने उत्साह से अपनी पूंछ हिलाई। चलो डब्बू, हम साथ में नदी पार करेंगे। नदी के बीच में कमल के पत्तों से बना एक छोटा पुल तैर रहा था, जो हरे और गुलाबी रंग में चमक रहा था। डब्बू ने डरते डरते एक कदम बढ़ाया, लेकिन उसका पंजा फिसल गया। रिमी, मैं नहीं कर सकता, डब्बू चिल्लाया। रिमी ने जल्दी से उसका पंख पकड़ लिया और कहा, हाँ तुम कर सकते हो डब्बू, मैं तुम्हारे साथ हूँ, हम साथ में हिम्मत करेंगे। उसकी बातों से डब्बू को हौसला मिला और उसने रिमी के साथ एक एक कदम बढ़ाया। जैसे ही वे पुल के आखिरी पत्ते पर पहुंचे, नदी से एक सुनहरी चमक निकली। पानी में तैरते बुलबुले ऊपर उड़ने लगे और आसमान में तारों के बीच छोटे छोटे लालटेन बन गए। हमने कर दिखाया, डब्बू ने खुशी से चिल्लाया। उसका डर अब पूरी तरह गायब हो चुका था। मोती ने अपनी चमकती पूंछ हिलाई और कहा, तुम्हारी दोस्ती ने नदी का जादू जगा दिया। याद रखो, सच्ची दोस्ती हमें हिम्मत देती है और हिम्मत हमें चमकने का मौका देती है। जंगल में एक छोटा सा उत्सव शुरू हो गया। रिमी और डब्बू ने नदी के किनारे नाचना शुरू कर दिया। उनकी हंसी जंगल में गूंज रही थी। रिमी और डब्बू ने एक साथ कहा, डेली टोल्स ऑफ वंडरलैंड की इस जादुई कहानी को देखने के लिए धन्यवाद नन्हे दोस्तों, और कहानियों के लिए फिर से वापस आना। शुभ रात्रि, सपनों में मिलते हैं।